हेलो मिस्टर नागेश जी, आपके चाहने वाले बार बार फ़ोन कर रहे हैं आपको। मिस्टर नागेश प्लीज पिकअप द कॉल। नागेश भाई, आपके चाहने वाले बहुत ही अधिक दिन बाद कॉल किए हैं आपको। मिस्टर नागेश, योर फोन इज रिंगिंग वेरी लेट, प्लीज पिकअप द कॉल। आपका फ़ोन का घंटी बहुत अधिक समय से बज रहा है मिस्टर नागेश जी। प्लीज़ आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अपना फ़ोन रिसीव कर लीजिए ना।